अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम बैक टू माई चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि फिटफाट होंगे और घर ऑफ से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको मुहसिन अली, और आज की वीडियो में ये स्लाइड जो आपको नज़र आ रही है इसको बिठाना है। सबसे पहले तो इसकी जो है ना वो इसको साइड डालेंगे, और ये देखिए जी ये निशान लगे हैं, यहाँ से इसको उड़ाना है हमने। सबसे पहले तो इसको आपको सीधा करने का तरीका बताया जाएगा, किस तरह से इसको सीधा करते हैं। फिर उसके बाद आपको दिखाया जाएगा कि किस तरह से इसकी कटाई लेते हैं, किस तरह से इसको मशीन के ऊपर बिठाते हैं। ये देखिए ये जो मशीन आपको नज़र आ रहा है ये शेपर मशीन है, ये देखिए, ठीक है। हमने इस लाइट का ऑपरेशन करना है आज की वीडियो में। ये देखिए जी, ये अब इसको जो है ना वो बांधने लगे हैं इसके ऊपर। तो फाइनली गाइस सबसे पहले तो इसके नीचे रखेंगे गद्दे, ठीक है जी। फाइनली दोनों साइडों से इसको गद्दे रख दिए हैं, उधर भी इधर भी, और इसको अब टेक लगा दिया आगे पट्टी। ये देखिए जी, ये आपको नज़र आ रही होगी, ठीक है। आगे टेक बन गई है इसकी। फाइनली यहाँ पे आपको नज़र आ रही है ये पट्टी रख दी हुई है, ये देखिए जी, ठीक है। इस तरह से अब इसके ऊपर एक नट लगा देंगे। तो फिर इसके ऊपर जो है ना वो हम टेक बनाएंगे किस तरह से, ताकि इसको यहाँ से टूल लगाना है और ये हिले ना जुले ना, इसलिए, ठीक है। ये देखिए जी ये आ चुका है जी नट, ठीक है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिल जाए। और जो है ना वो कोई भी वीडियो का पार्ट मिस ना करिएगा, हो सकता है वो पार्ट आपके काम का हो जो आप वो पार्ट मिस कर दें। तो ये देखिए जी, अभी इसका अगला पॉइंट क्या है, यहाँ से हमने इसकी टेक बनानी है। ये देखिए जी ये पट्टी आ चुकी है, ठीक है। ये देखिए जी दोनों साइडों से टेक बन गई है। इस तरह से इसकी टेक बनानी है, और इसके दरमियान में एक रिंग वगैरह रख देंगे या तो फाइनली जैसा कि आपको नजर आ रहा है कि दोनों साइडों से इसकी टेक बन चुकी है, ठीक है जी। तो ये है जी स्लाइड बांधने का तरीका, ये देखिए, ठीक है। ये देखिए जी यहाँ पर हमारी स्लाइड जो बांधी गई है। अब अगला पॉइंट हमारा ये क्या है वो आपको दिखाते हैं। इसको स्टार्ट में क्या किस तरह से टूल लगाएंगे, क्या करेंगे, ठीक है जी।
ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेथ मशीन के मुतालिक मज़ीद अच्छी वीडियो आप लोग तक बासानी पहुँचती रहें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हमें दुआ में याद रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।